बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू किचन साइड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब जी? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही कारामद रेसिपी है ये। आज मैं आपको नज़ले ज़ुकाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक कहवा बनाना सिखाऊंगी। मौसम चेंज हो रहा है, हर घर में ज़ुकाम है, नज़ला है, बुखार हो रहा है, तो उसके लिए मैं आपको बेहतरीन कहवा बनाना सिखाऊंगी जिससे आपकी सीने की जकड़न, आपका सर दर्द, आपका फ्लू, आपका गला मिनटों में ठीक होगा। बहुत ही ईजी है ये कहवा बनाना जी। तो सबसे पहले मैं आपको कहवे में डालने वाले इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ जी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अदरक लिया है, आप देख सकते हैं ये 1 से 2 टुकड़े हैं। हमने अदरक लेना है। 2 से 3 अदद मैंने सब्ज इलायची ली है। 2 से 3 अदद ही मैंने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, ये आप साइज इसका चेक कर सकते हैं। 1 टीस्पून मैंने सौंफ ली है और थोड़े से मैंने पुदीने के पत्ते लिए हैं। आप फ्रेश पुदीना ले लें या आप ड्राई मिंट ले लें, कोई भी चलेगा। तो मैं यहाँ पे ये मिंट लीफ ले रही हूँ जी। तो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स हैं, सबके घरों में ये चीज़ें होती हैं। तो चलें अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं जी। तो मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें मैंने 1 से 1.5 गिलास पानी का डाल लिया है। अब मैं इसमें इलायची डालूंगी। अब इसमें हम ये अदरक के टुकड़े डाल देंगे। 2 से 3 अदद टुकड़े हैं ये अदरक के। दालचीनी डाल देंगे, सौंफ डाल देंगे और अब हम ये पुदीने के पत्ते डाल देंगे। अब हमने इसको तकरीबन 7-8 मिनट पकाना है कि पानी जो है वो 2 कप रह जाए जी। तो आप देख सकते हैं कहवा पक चुका है और इसका कलर भी बेहतरीन आ चुका है जी। तो इसकी खुशबू इतनी ज़बरदस्त है कि अगर आपका नाक जो है वो ब्लॉक होगा तो जब ये कहवा पक रहा होगा तो इसकी खुशबू से ही आपकी जो नाक है वो खुल जाएगी और इसकी मिंट की बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आती है जी। तो कहवा हमारा पक के तैयार हो चुका है। तो अब हम इसको कप में सर्व करते हैं। जी तो ज़बरदस्त सा हमारा कहवा तैयार हो गया है। अगर आप चाहें तो इसको ऐसे ही पी लें, शुगर पेशेंट्स हैं तो ऐसे ही पी सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें हनी ऐड कर सकते हैं। अगर शहद नहीं पसंद करते आप तो आप इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसको सिंपल ही पी सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। आपका नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब, बुखार मिनटों में दूर होगा। मौसम चेंज हो रहा है तो आप इसको ज़रूर पिएं। इंशाल्लाह आप नज़ला, ज़ुकाम और गला ख़राब और सीने की जकड़न से महफूज रहेंगे। और जब आप इसको पिएं तो इसकी जो स्टीम है वो भी लें। इसकी स्टीम बहुत फ़ायदेमंद है। आई होप कि ज़बरदस्त ये कहवे की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर और लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे एक और ज़बरदस्ती रेसिपी के साथ किचन साइड में। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।